सनराइज देख के मुझे पुराने दिन याद आ जाते हैं। सुबह होती मम्मी की आवाज से, उठ जाओ वरना स्कूल के लिए लेट हो जाओगी। पता नहीं मम्मी के कितने बार चिल्लाने के बाद आंख खुलती और खुलते ही भागम भाग शुरू। मम्मी भाग भाग के ब्रेकफास्ट और टिफिन रेडी करती। पापा ऑफिस के लिए रेडी होते और स्टैंड बाई में खड़े होते कि अगर हमारी स्कूल बस छूटी तो उन्हें ही हमें ड्रॉप करना होगा। हम भाग भाग के कौवा स्नान कर रेडी होते। जैसे तैसे ब्रेकफास्ट मुंह में ठूस के शूज पहनते तो पता चलता शूज तो पॉलिश्ड है ही नहीं। बस फिर जूतों को टांगों पे रगड़ा और भाग लिए स्कूल बस की ओर। फिर फाइनली बस में बैठ के ही चैन की सांस आती।